स्टैंडर्ड 8 मैथ्स चैप्टर 14 कंपाउंड इंटरेस्ट प्रैक्टिस 8.14.1 फाइंड द अमाउंट एंड द कंपाउंड इंटरेस्ट सी इन योर टेक्स्ट बुक इट इज गिवन लाइक दिस फाइंड द अमाउंट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट तीन क्वेश्चन दिया गया तीनों क्वेश्चन का बारी बारी से यू हैव टू फाइंड आउट अमाउंट ढूंढने 1 2 3 सो लेट्स सी हाउ टू सॉल्व सो इन फर्स्ट क्वेश्चन अमाउंट का फॉर्मूला दिस प्रिंसिपल रेट एंड टी मीन्स टाइम ड्यूरेशन नंबर ऑफ ईयर्स दिया हुआ है सो लेट्स सी अमाउंट फॉर्मूला इज ए इज इक्वल्स टू पी मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस रेट अपॉन 100 द होल ब्रैकेट रेज टू एन दिस इज द फॉर्मूला to find out amount so amount therefore amount is equals to p is given 2000 then bracket 1 plus r is given 5% and then n is given 2 years so now here सी ये जो ब्रैकेट सेक्शन है यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई होगा या व्हेन देयर इज नथिंग गिवन दैट मीन्स इट इज 1 सो 1 इंटू 100 इज 100 एंड 1 इंटू 5 इज 5 एंड 1 इंटू 100 इज 100 सो दैट इज इक्वल्स टू 100 प्लस 5 105 अपॉन 100 सो ये जो ब्रैकेट है उसका वैल्यू ये हुआ सो देयरफॉर ए इज इक्वल्स टू 2000 इंटू 105 अपॉन 100 अब ये रेस टू 2 है तो रेस टू 2 मीन्स दो बार मल्टीप्लाई होगा सो 105 इंटू 100 ये इसके सर पे रेस टू 2 है ना So therefore, we are multiplying this twice. So now, this 20 and this 20 cancel. This 0 and this 0 is cancel. Now, see, 2 ones are 2, 2, 5s are 10. Then now, 5 ones are 5, 5 twos are 10, 5 ones are 5. सेम एक ही टेबल से वी हैव टू कट इन डिनोमिनेटर एंड ऑल्सो इन न्यूमरेटर सेम टेबल से ऊपर नीचे एक बार कट होता है देन वी कैन टेक अनदर टेबल नाउ सी बॉटम में सब जगह वन इज रिमेनिंग सो दैट मीन्स कैंसलेशन इज ओवर नाउ व्हाट वी हैव टू डू वी हैव टू मल्टीप्लाई 105 इंटू 21 सो यूज योर रफ कॉलम एंड मल्टीप्लाई You will get answer 2205. So, this is what amount. So, we just find out amount. Now, what we have to find out interest. In heading, they have asked us find out the amount and interest. So, interest is equal to amount. Minus principal. So amount is what 2205 and principal is what 2000 given the hour. So after subtracting we get 205. So final answer amount is rupees 2205 and interest is rupees 205. Second sums, principal is equal to 5000, rate of interest is 8 and number of year is 3. So, amount formula, amount equals to principal into 1 plus r upon 100 raised to n. So, principal is 5000, 1 plus r is 8 upon 100 into n is 3. So,
When you solve this by cross multiplication, 1 into 100 is 100, 1 into 8 is 8, 1 into 100 is 100. So that is equals to 108/100³. So here we will write 5000 into 108/100, 3 है ना, तो तीन बार वी विल शो 108/100 into 108/100. सो 2020 कैंसल, 1010 कैंसल, देन 5 and 5, 5 2 are 10, सेम टेबल ऊपर और नीचे कैंसिल करना है, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. नाउ 2 लेफ्ट, 2 1 2, 2 5 10, 2 4 8, यहाँ पे भी 1 हो गया, यहाँ पे भी 1 हो गया, ओनली दिस 100 इज रिमेनिंग. सो वी विल नॉट डिवाइड इट नाउ, इट विल बी इन डेसिमल फॉर्म. सो फर्स्ट व्हाट वी विल डू, इन अ रफ शीट we will multiply 108 into 108, 8 is 64, so 8 ones are 8, 0 0 0, 1 8 is 0 1, 4 6 8 plus 8 16 1. Now this multiply by 54 is remaining. So you have to multiply 54. 4 4s are 16, 1 carry, 4 6s are 24, and this 1 25, 2 carry, 4 6s are 24, 25, 26, 2 carry, 4 ones are 4, 5 6, 4 ones are 4. Now 5, 5 4s are 20, 2 carry, 5 6s are 30, 32. 3 carry, 5 6s are 30 and 3, 33, 3 carry, 5 ones are 5, 6 7 8, 5 ones are 5. When you add this, you get 6, 5, 8, 9, 12 and 6. So that means multiplication of this term is 6, 2, 9, 8, 5, 6, and now in bottom you have 100. So here you don't need to do cancellation, यहाँ आपको cancellation करने की ज़रूरत नहीं, ये जो 100 है ना वो decimal form में चला जाएगा, where यहाँ you need tens, ये 100 यहाँ पर जाएगा. So that means amount is equals to rupees, यहाँ डेसिमल रहेगा ना, तो 6298.56. नाउ दिस इज अमाउंट, वी हैव टू फाइंड आउट इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इज इक्वल्स टू अमाउंट माइनस प्रिंसिपल. सो 6298.56 माइनस प्रिंसिपल इज 5000. सो डायरेक्ट 5000 यहाँ से निकला, तो 1298.56. So this is a interest. So final answer amount is equals to ₹6298.56, and interest, compound interest, is equals to ₹1298.56. Third sum, principal, rate and interest. So solution, amount is equals to principal multiply by 1 plus R upon 100 into N. So here principal is 4000 multiply by 1 plus R is 7.5. This time rate is given in decimal form upon 100. And then number of year is 2. So now see little what you have to do.
वन प्लस ये जो डेसिमल है ना, ये टेंथ के प्लेस में यूनिट टेंथ, तो वो टेन हम लोग नीचे ले आएंगे, सो मल्टीप्लाई बाय टेन हुआ, तो ये बन गया थाउजेंड। सो दैट मीन्स नाउ इन डिनोमिनेटर यू हैव थाउजेंड। हमने ऊपर से फ्रॉम न्यूमरेटर वी टुक आउट डेसिमल एंड वी गेव इट इन डिनोमिनेटर इंटू टू। सो ये नहीं, ये जो ब्रैकेट है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन थाउजेंड प्लस दिस 75 इंटू थाउजेंड, सो दिस बिकेम 4000 इंटू 1075, ये ऐड करेंगे तो अपॉन थाउजेंड एंड रेज टू टू है, दैट मीन्स ट्वाइस। ओके सो नाउ कैंसलेशन, सी 000000 कैंसल। नाउ दिस वी विल डू डायरेक्टली डेसिमल, सो वी हैव टू मल्टीप्लाई देम। लेट्स सी ट्राई टू, देयर इज 5 5 2 10 0 0, 5 2 10 5 and 5 2 carry, 5 5 25 again। Now see 2 1 2 0 0, 2 2 4। Now further if we multiply 2 1 2 here, 2 5 10 and 0, now 5 1 5 and 0, 5 4 20 1 carry, 5 3 15। So this 10 we will keep for decimal, we will multiply 1075 into 43. So after multiplication your answer will be 4 6 2 2 5 0, and this decimal. So here the 5 and here ये 10 का डेसिमल विल बी हियर, सो दैट मीन्स 4622 डेसिमल 50, 5 5 मीन्स 50। सो अमाउंट अमाउंट इज इक्वल्स टू रुपीज़ 4622 डेसिमल 50 पैसे। सो इंटरेस्ट इंटरेस्ट इज इक्वल टू अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, दैट इज 4622 माइनस प्रिंसिपल इज 4000, सो दैट इज 1622 डेसिमल, सॉरी 622 डेसिमल 15। 4000 इज कैंसिल, सो इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट इज रुपीज 6022 and amount is rupees 4622 decimal 50. Second sums, Sameer Rao has taken a loan of rupees this much. Whenever you listen loan or borrow or given, वो principal हो जाता है, so yeah principal जो एक huge amount है ना वो प्रिंसिपल, सो रुपीज 12,500 इज प्रिंसिपल एट अ रेट ऑफ, सो रेट इज ऑल्सो गिवन, रेट ऑफ 12% पर एनम एंड फॉर नंबर्स ऑफ इयर्स, दैट इज 3 years। सो इफ द इंटरेस्ट इज कंपाउंडेड एनुअली देन हाउ मेनी रुपीज शुड ही पे टू क्लियर हिज लोन, सो अमाउंट कितना भरना है वो पूछ रहे। सो यर अमाउंट जस्ट नाउ वी सॉल्व्ड, अमाउंट फॉर्मलाइज प्रिंसिपल इनटू 1 + r अपॉन 100 रेज टू n, सो यर प्रिंसिपल इज 12,500, 1 + r इज 12 upon 100 raised to n is 3. So when we solve this
वन इंटू हंड्रेड हंड्रेड, वन इंटू ट्वेल्व ट्वेल्व एंड वन इंटू हंड्रेड इज हंड्रेड. सो दैट इज इक्वल्स टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड. सो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड इंटू हंड्रेड एंड ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड थ्री टाइम है. सो वी विल शो इट थ्राइस. नाउ टू ज़ीरो कैंसल. देन फर्दर फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फोर फाइव टू ज़ा टेन, फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फाइव फाइव ज़ा फाइव फोर ज़ा. नाउ दिस फोर फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, थ्री कैरी, फोर एट ज़ा थर्टी टू. नाउ दिस डेसिमल वी विल कीप. नाउ सी फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो. सो टू वन ज़ा टू एंड ज़ीरो, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट. ये टेन को रख देंगे डेसिमल के लिए. नाउ वी विल मल्टीप्लाई हंड्रेड एंड ट्वेल्व इंटू हंड्रेड एंड ट्वेल्व. फिर जो आंसर आएगा उसको फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे. सो दैट विल बी इक्वल्स टू वन सेवन फाइव सिक्स वन सिक्स. सी ये टेन का डेसिमल सिक्स. सो दैट मीन्स अमाउंट. देयरफॉर व्हाट वाज द क्वेश्चन आस्क, पे टू क्लियर द रोड. सो समीरा हैज़ टू पे समीरा. सी क्वेश्चन वॉज आस्क हाउ मच ही हैज़ टू पे आफ्टर कंपाउंड. सो समीरा हैज़ टू पे अमाउंट रुपीज़ सेवेंटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटी वन डेसिमल सिक्सटी पैसे टू क्लियर हिज लोन. थर्ड क्वेश्चन, टू स्टार्ट अ बिजनेस शलाका हैज़ टेकन अ लोन दिस मंथ. सो दिस लोन, दिस इज प्रिंसिपल. सो लोन ऑफ एट थाउजेंड एट अ रेट. सो रेट इज टेन एंड अ हाफ, दैट मीन्स टेन पॉइंट फाइव. एंड पी सी पी ए आफ्टर टू ईयर्स. टू ईयर्स मीन्स नंबर्स, टू ईयर्स. सो हाउ मच कंपाउंड इंटरेस्ट विल शी हैव टू पे. अगेन वी हैव टू फाइंड आउट अमाउंट. सो अमाउंट इज इक्वल टू वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड रेज टू एन. सो दैट मीन्स योर प्रिंसिपल इंटू वन. सो प्रिंसिपल इज एट थाउजेंड ब्रैकेट वन प्लस आर इज टेन पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड रेज टू टू. सो जस्ट नाउ बिफोर आई शो दिस डेसिमल विल कम इन बॉटम. सो क्रॉस मल्टीप्लाई इफ वी डू इट विल बिकम वन इंटू थाउजेंड थाउजेंड प्लस वन ज़ीरो फाइव अपॉन थाउजेंड. सो ये ऐड हो जाएगा वन वन ज़ीरो फाइव. सो दैट विल बी इक्वल्स टू एट थाउजेंड इंटू वन वन ज़ीरो फाइव अपॉन थाउजेंड इंटू वन वन ज़ीरो फाइव अपॉन थाउजेंड. सो कैंसलेशन, दिस ज़ीरो कैंसल. नाउ टू फाइव ज़ा टेन, ज़ीरो ज़ीरो, टू फोर ज़ा एट. नाउ फाइव वन ज़ा फाइव, ज़ीरो ज़ीरो, फाइव टू ज़ा टेन, वन कैरी, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव. नाउ टू फाइव ज़ा टेन, ज़ीरो, टू टू ज़ा
5 and 5 0, and this again 2 2 1, because same division is there. So this decimal we will keep. We will multiply now 2 2 1 into 2 2 1, and then whatever answer we get, we will multiply with this. So after multiplication, we get 9 7 6 8 2. So this tens decimal here, it will become 0. So now this is amount. Amount is equals to rupees 9768. So interest, what they have asked, how much interest, compound interest. Amount is equals to, sorry, interest is equals to amount minus principal. So amount is 9768.20, and principal is 8000. So that will be equals to 1768.20. So this is the amount he has to pay, compound interest.